आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं एक्सट्रीम कार ड्राइविंग। चलो स्टार्ट करते हैं। वैसे नॉर्मल सा गेम होता है पर इसमें थोड़ी सी ऐड देखनी पड़ती है। गाइस मैंने ऐसी बना रखी है अभी। भाई इसके टावर ऐसे ओवन जैसे लगते हैं ना, बहुत गंदा मारे। अरे भाई साहब, गाड़ी की लुक देखो भाई, क्या आ रही है। गाड़ी की लुक बढ़िया ना भाई। भाई बिल्कुल चिपकी हुई है सड़क से, देखो भाई ऐसा लगता है कोई भूत भूत की गाड़ी है। भाई वो पीछे की इसकी वो देखो ना। अच्छा लाइट है भाई, लाइट। भाई यार लुक तो बहुत बढ़िया है इस गाड़ी की। चलिए अब खेलते हैं। अरे यार ऐड देखनी पड़ेगी। चलो कोई बात नहीं, देख लेते हैं। बहुत आपको मैं दिखा देता हूँ कैसे खेलना है। और आपको फ्री फायर में डायमंड डीजा लोग सब कुछ चाहिए तो आपको विंजो डाउनलोड करो। मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ से कलर चेंज होता है, टायर चेंज होता है, सब कुछ चेंज होता है गाड़ी का। और इधर से लाइट तरह दिन का मौसम है तो ऑफ रखते हैं। और ये है ना रिस्टार्ट वाला बटन, इसे दबा देते हैं ऐसे आ जाएगी। और इससे मैं बताता हूँ आपको, इससे जाकर अगर अपने से ठोक देते हैं ना, दिखाता हूँ 1 मिनट में। बहुत गंदा होता है अपने साथ ही। क्या हो रहा है भाई यार, क्या खुले जा रहा है। अच्छा यार हैंग हो रहा है ना, देखो ये देखो टूटी हुई है इधर नीचे से। ये देखो सही होता है, इससे ये होता है। अब अपने एयरपोर्ट चलते हैं। अरे एयरपोर्ट का तो पीछे है रास्ता। यार ये गाड़ी ना तो ड्रिफ्ट तो बहुत खाती है, पर है बढ़िया गाड़ी। अरे बाइक गाड़ी की लुक तो बनता है भाई यार। यहाँ पे भी इतना पागल से लोग के गाड़ी को जान दे देते हैं। मेरी ड्राइविंग बहुत खराब हो गई भाई। ये देखो एक तो इधर से जा सकते हैं अंदर और एक इधर से मैं थोड़ा नहीं कैसे लगता है। अरे भाई रुक जा भाई, इधर से मैं आपको जाके दिखाता हूँ। Playing PUBG with XYVPN. One click connect. ऐड आ रही है। Change servers. Loading for PUBG. अरे भाई PUBG Get भाई यार ऐड बहुत आ रही है आज। चलिए अब इसकी स्पीड टेस्ट करेंगे आगे। स्पीड टेस्ट करते हैं कितनी जाती है।
अरे भाई साहब, एक तो यहाँ से है रास्ता। अरे भाई साहब, ये 300 को टच कर देगा। भाई साहब गाड़ी की स्पीड तो बहुत है। देखिए एंटर हो गया। देखिए अभी अभी बता अभी स्टार्ट करेंगे। क्या देखने का भाई यार बढ़िया है। बढ़िया भाई साहब। अरे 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 अब अपने गए गए डिस्क बहुत खाती है। ये देखो भाई कैसे आपको बताया था। ओ भाई साहब, OMG भाई ये तो बहुत तगड़ा कैसा है कार रेसिंग में। भाई 300 टच कर गई थी, मैंने अभी आपको दिखाया था ना। 310 मान लो ऐसे 310 टच कर गई। अरे भाई साहब, अरे एक सीधी ये देखो। अभी मैं आपको इसकी मैक्स स्पीड टेस्ट करवाऊंगा। ये देखो और ये था। चलो मैं आपको स्पीड टेस्ट करवाता हूँ। अरे भाई एयरपोर्ट पे हम गए थे तो लेफ्ट साइड में ये देखिए अभी 0 है, आप देख सकते हैं। और ये देखिए कितनी स्पीड में मैं सीधा सीधा जा रहा हूँ। और ये देखिए स्पीड, देखिए स्पीड। अरे भाई यार मोड़ के तब तो मैं जाती। चलो कोई बात नहीं। अब देखो कहाँ तक टच कर गई स्पीड 320 तक टच कर रही है। आपने इसकी स्पीड देखेगी 320 स्पीड में मैंने आके ठोकी। गाइस यार इसका आप हाल ही देख पा रहे होगे गाड़ी का। यार इस तो ये लैम्बोर्गिनी गाइस यार आज का दिन ही एड्स है। इतनी ऐड आ रही है, इतनी ऐड आ रही है, इतनी ऐड आ रही है भाई रुकने का नाम। अगर आपको ये गेम डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया हुआ है, वहाँ से आप ये गेम डाउनलोड कर सकते हैं। और मैं आपको बता देता हूँ, आपको फ्री में डीजालोग डायमंड सब कुछ चाहिए तो आप ना विंजो डाउनलोड करो। विंजो में आपको सारे डायमंड्स और सारे कैरेक्टर मिल जाएंगे। अरे मैं आपको बात पे आपको एक बारी ये देखिए अरे भाई ये पागल हो गई, बंदा पागल हो गया। गाइस तो हम जा रहे हमारी राइट में, हमारे राइट में एक ब्रिज है यहाँ पे, यहाँ से हम जाके सीधा ऊपर तक कूदेंगे। गाइस आप पहला गाड़ी की देखो तो सही। चलो इसे रिपेयर कर लेते हैं। चलो अब ऊपर चलते हैं भाई यार, बहुत किया भाई ऐसे तो गाइस हम 4th फ्लोर से कूदेंगे। वैसे 3rd फ्लोर से तो हम फर्स्ट फ्लोर पे हैं। तो अभी हम आ चुके हैं 2nd फ्लोर पे। 2nd फ्लोर पे पार्किंग है। अब हम जा रहे हैं 3rd फ्लोर पे। रुको 2 मिनट गाइस, गाड़ी खड़ी भाई यहाँ पे चोर मार रहे थे, इस बार चोर मार रहे भैया। ये जाने में बैलास गया है ना, मैं ना इनके साथ ज्वाइन हो गया था भाई। बैलास गैंग आप कभी भी बैलास गैंग के साथ ज्वाइन मत करना, उन्होंने मुझे वैसे मार दिया था गाइस। जैसे देखो पता होगा माइकल ये देखे भाई साहब ओपी भाई सारे लिख देना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में।
ओपन द चैट, कमेंट में लिखना गाइस, ओपन द चैट। एक्सट्रीम गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते